हेलो फ्रेंड, चैप्टर नंबर 12 लीनियर प्रोग्रामिंग पेला बे त्रण दाखला थोड़ा अघरा है। पेलो गई वक्त आप जो प्लेन वालों पूछा है वो बीजो आ मोटो दाखलो नॉलेज मे पूछा शक्यता बहुत ओछी है बोर्ड की अंदर कारण के बहुत मोटो क्वेश्चन है। तमने नॉलेज मे जरूरी है जाणवा एना कि रीते आ अनुपम प्रोग्राम तमे कई रीते एने करी शको। ओके, तो आप स्टार्ट करिए। जो अहीं आगे बे गोडाउन है, अपनी पास बे गोडाउन ए अने बी अनाज राखवा माटेनी क्षमता अनुक्रमे 100 क्विंटल अने 50 क्विंटल है। अनाज ने 3 रेशननी दुकान डी ई अने एफ ने पहुँचाड़ू हो जरूरियात अनुक्रमे एटले डीनी जरूरियात 50 किलो, ईनी जरूरियात 60, 50 अने 40 किलो है। तो गोडाउनमांथी रेशननी दुकान सुधी क्विंटल दीठ परिवहनों खर्च कोष्टकमां आपेलो है, जेम के एमांथी डी सुधी जवा माटे 6 रुपया खर्चो, ई सुधी जवा माटे 3 रुपया खर्चो, एफ सुधी जवा माटे 2.5 रुपया खर्च, ए रीते बी सुधी जवा माटे बी थी डी जवा माटे 4, बी थी ई जवा माटे रीते आपेलू है। तो परिवहन खर्च न्यूनतम थाय ते माटे केवी रीते आपणे अनाज पहोंचाड़वू जोईए, तो तमे जो आनु आपणे केवी रीते आयोजन करीए। जो तो हूँ अहीं आगे આપણે બે ગોડાઉન છે, એટલે ધારો કે અહીંયા આગળ આ ગોડાઉન એ છે, આ ગોડાઉન એ, અહીંયા આગળ ગોડાઉન બી છે। ગોડાઉન એટલે ખબર ને જ્યાં અનાજ મૂકેનો જથ્થો એક સાથે મૂકી શકાય। આની ક્ષમતા 100 બરાબર, અહીં ક્વિન્ટલ, આની એ 50 ક્વિન્ટલ છે। પછી 3 રેશનની દુકાન, એટલે એક દુકાન ધારો કે અહીંયા છે, આ ડી નામની દુકાન છે। અહીં આગળે આ ઈ નામની દુકાન છે અને અહીં આગળે આ એફ નામની દુકાન છે બરાબર। ડીને જરૂરિયાત છે એ 60 ક્વિન્ટલ, આને જરૂરિયાત છે 50 ક્વિન્ટલ અને આને જરૂરિયાત છે 40 ક્વિન્ટલ બરાબર। હવે અહીંથી પહોંચાડવાનો ખર્ચો એટલે કે ભાઈ આ આપણા માટે આ એ થી ડી સુધીનો આ 6 રૂપિયા, એટલે આ રીતે અહીંથી આપણે પહોંચાડવાનું છે અનાજ, અહીંયાથી પણ પહોંચાડવાનું છે, અહીંથી પણ હવે કઈ રીતે પહોંચાડવું જોઈએ એની આપણે માહિતી છે। તો આપણે સૌથી પહેલાં કે ધારી લઈએ કે અહીંયા આગળ ધારો કે 1 કિલોગ્રામ જરૂરિયાત હોય, એટલે ધારો કે અહીંયા આગળ ધારો કે અહીંયાથી 1 આજે છે આપણી પાસે ક્વિન્ટલ અનાજ, એમાંથી ડીમાં જાય છે, એટલે કે બાકીનું જે વધે અહીંથી બરાબર, બાકીનું જે વધે એ ઓટોમેટિક અહીંથી આવી જાય અને 60ની જરૂર હતી, 60x આવી ગયા, તો અહીંયા ઓટોમેટિક 60 માઇનસ x થઈ જાય, અહીંથી આવે એ પ્રમાણે। ધારો કે અહીંયા y જાય છે, y ક્વિન્ટલ બરાબર, તો એ પ્રમાણે અહીંયાથી જે બાકી છે હવે કેટલું બધું, આના જરૂરિયાત 50 હતી, અહીંથી 1 કિલો આવી ગયા, તો 50માંથી જે 1 બાકી રહે અહીંયા આવી જાય, આ બંનેને આપતા જે વધ્યું હોય અહીંયા, આ બંનેને આપો એટલે 100 હતા બરાબર, આ બંનેનો સરવાળો અહીંયા આવી જાય અને એ પ્રમાણે આની બાદ બાકી, એટલે અહીંયા આગળ બાકીનું જેમ અહીંયા આપણે કરીએ જ પ્રમાણે બરાબર છે, તબધું એટલે કે 100 આપણે વિસ્તરણ કરીએ તો -x -y આટલું અનાજ બરાબર એને જરૂર હતી, તો અહીંયા આગળ જે હતું એ 40માંથી જે બાકી હોય તે અહીંથી આવી જાય। ક્લિયર, ખબર પડી બરાબર। હવે આ રીતે ધારો કે અહીંયા 1 આવ્યું તો એને જરૂર હતી 60 ક્વિન્ટલ, ઓકે ક્વિન્ટલ, તો બાકી જે હતા 60માંથી એ 60 માઇનસ x જે બાકી રહી ગયા હોય, જેમ કે 50 આવી ગયું, 10 બાકી અહીંથી આવે એ પ્રમાણે અહીંયા હોય 50, એ પ્રમાણે આ બંનેનો અહીંયા આપી દીધું, અહીંયા આપી દીધું, બાકી જે વધ્યું 100માંથી બધું અહીંયા આપી દીધું, છતાં જો એને ખૂટતું હોય તો અહીંથી આવે। પછી આપણને જે કોષ્ટક પ્રમાણે કીધું કે ચલો ડી થી વાત છે, એ થી ડી જવા માટે આ ખર્ચ અહીંયા આગળ 6 રૂપીઝ, અહીંયા આગળ 6 રૂપીઝનો ખર્ચ થાય છે, અહીંયા આગળ એ થી અહીંયા 3 રૂપીઝનો ખર્ચ થાય છે, એ પ્રમાણે અહીંયા આગળ 2.5 રૂપિયાનો ખર્ચ થાય છે, એ પ્રમાણે બીથી એ સુધી ડી સુધી જવાનો ખર્ચ 4 રૂપિયા થાય છે બરાબર, એ પ્રમાણે
आ बी थी अँ लखेलू प्रमाण तो बे रूपीज खर्च थाइए अने प्रमाण अगे त्रण रूपीज खर्च थाइए। क्लियर? तो आ रीते तमने थोड़ा आइडिया आया है। हम आप समझ प्रश्न शू है अँ परिवहन खर्च न्यूनतम थे परिवहन खर्च तक खबर है कि भाई एक खर्चो जो टोटल जटला क्विंटल होना गुणिया छ थी जाए बराबर। अँ अपन शू कीधेलु कि भाई खर्च न्यूनतम के परिवहन खर्च न्यूनतम ओके तो जेड जो अँ आगे छ तो टोटल एट के छे गुणी जाए छक्ष अँ वाई था तो यु खर्च टोटल वाय प्लस आनी साथ बे पॉइंट पांच गुणी जाए बे पॉइंट पांच गुणिया सौ अँ विस्तरण करते जो वाय प्रमाण अँगे प्लस चार अने साठ माइनस एक्स प्लस अँगे बे अने पचास माइनस वाय प्रमाण अँगे चालीस माइनस सौ अने एनी साथे पण त्रण तो चालीस माइनस सौ जो पेला थोड़ूक आम चालीस माइनस सौ एट अँगे माइनस साठ थी जाए माइनस नहीं प्लस थी जाए एक्स प्लस वाय तो ऊंधू कर नाखी अँगे एक्स प्लस वाय साठ अंतिम तो एना गुणिया त्रण तो एना गुणिया त्रण एक्स प्लस वाय अने साठ। चलो क्लियर? अँ सुधी कहो बस हवा सादरूप आप अँगे सादरूप हूँ डायरेक्ट लखी दू अँगे कि जेड आ छ एक्स बधु विस्तरण करो तब ख्याल सीधी करो तो छो जो आ बे पॉइंट पांच एक्स अने एक पॉइंट पांच वाय वत्ता चार सौ दस तो अपना माटे आ न्यूनतम बराबर आ आप शोधवा। चलो हवे बीजू के तमे जो अँ आगे आ एक्स आना आ एक्स आप धारे लो तो एक्स की किमत के हो सके साइठ करता ओछी ज होय ओके तो एक्स जे छे आना आधारे जो ये एक एक लखाई एवं मर्यादा एक्स आनी साथे संबंध छे तो लेस देन इक्वल टू साइठ थाय ए प्रमाणे अँ आगे बराबर एक्स अने वाय बे भेगा करी आपणे ओके एक्स अने वाय बे ए प्रमाणे वाय नी वात करूँ तो वाय नी किमत लेस देन इक्वल टू पचास अने एक्स अने वाय बे भेगा करो ये एक्स अने वाय ए बराबर ये जे एक्स प्लस वाय ए ग्रेटर देन और इक्वल टू बराबर ने एक्स अने वाय नी किमत कारण की जरूरियात कदाच वधारे पण होय वधारे होय तो खूटती वस्तु अहींथी आवशे खबर पड़ी ने तो एक्स अने वाय का ग्रेटर देन का इक्वल टू थी जाए तो सो बस आ अगत्यनी वस्तु है बराबर। आम रीते अपने आयोजन कर नाख्यू। क्लियर? एक बे त्रण अने बीजू थे ग्रेटर देन एक्स प्लस वाय एक मिनट एक्स प्लस वाय लेस देन एक्स अने वाय भेगा देन आनाथी ओछा होवा जी ओके ओके लेस आ हंड्रेड आवशे लेस देन हंड्रेड अने बीजू आ जे छे आ रीते ओके तो आ तो एक्स वत्ता वाय ए ग्रेटर देन इक्वल टू साइठ। क्लियर? तो अहींथी आ प्रमाणे आप लख्यू तो भाई आ एक्स साइठ करता ओछा पचास करता ओछा बने भेगा थी का सौ अथवा यी ओछू बाकी लेवाने अने आगे एनु ग्रेटर देन एक्स वत्ता वाय आना ओके आती जो सात रुपये आना करता आटली वस्तु तो आप शू दौरी अँ आगे आलेख दौरी ओके। चलो क्लियर? अँ सुधी बराबर समझाशो अपने आलेख दौरू छू पहला अँ आगे दौरी दौर फटाफट ओके। चलो आलेख मैं किंमत मूकी दीधी है हमें तमने ख्याल है ये प्रमाण एक अपनी पास साइठ अने साइठ आवाना है आलेख पर तब जो आलेख ध्यान तो तमने आवड़े एट हूँ आनी बहुत चर्चा आप करता नहीं जो आ साइठ साइठ तब जी सको हमें बे जोड़े राखी एट बदा तक आइडिया आ तो जो आ साइठ साइठ थाना है आ साइठ अँप साइठ ओके आना जॉइन करत तो अपना आ एक्स प्लस वाय आ ग्रेटर देन
इक्वल टू लगभग ऊपर की तरफ आवे बराबर, तो लास्ट वॉस हंड्रेड हंड्रेड तो हंड्रेड हंड्रेड तो आम पसार थती आ लाइन आ लेस देन जे एक्स प्लस वाय लेस देन हंड्रेड एट आ लगभग नीचे की तरफ। पची आ जो खास कि एक्स की किमत है साइठ के तेथी नानी, ओके तो अँ गाड़े एक्स की किमत साइठ के तेथी नानी तो अँ गाड़े एकज किमत है तो आ सीधी रेखा आ एक्स लेस देन साइठ एट आ तरफ ज आए अने प्रमाण वाय पचास करता ना तो वाई की किमत मूकी दो अँ गाड़े बराबर है तो वाई की किमत है पचास तो पचास आ रीते वाय बराबर ए पचास लेस देन चे नीचे तो तमें जो आटलो आनो उकेल प्रदेश थी गया रे आ एनो उकेल प्रदेश क्लियर। चलो अँ बिंदु अपना माटे अलग अलग बिंदुओं आ अँ थी चालू करिए क्या नीचे थी चालू करो नीचे थी चलो अँ आगे साइठ जीरो ओके हवा आनी जरूर नहीं एट मैं खसेड़ दू पची अपना अँ आगे आ बिंदु बी लै लो डायरेक्ट अँ आगे एक्स की किमत तो साइठ से उकेल शोध एट चालीस जाओ टोटल सौ थवा पची अँ आगे एक बिंदु सी है बने उकेल एक एक आपद एट आ तो वाय तो पचास है बने पचास पचास थी कारण के पचास वाले लीटिंग का एक बिंदु अँ डी से आप डी ए आ दस अने पचास क्लियर। तो हमें आप जे बिंदुओ है ये बिंदुओं मूकी गणतरी कर नाखी बिंदु अने आप जेड तो ये बे पॉइंट पांच एक्स तो प्लस मर्यादित प्रदेश है एट पेली आप साइड में लठ्ठू कर जरूर नहीं चलो बिंदु ए तो साइठ ने जीरो बी साइठ ने चालीस सी पचास ने पचास डी दस ने पचास क्लियर। आप एक काम अँ पूरु थी गए चलो हमें किमत मूको तो गणतरी आप कल सीधी करवा आ थाना है पांच सौ साइठ आ थे अपनी पास छसो ने वीस आ छसो ने दस थे आ पांच सौ दस बस तो प्रश्न न्यूनतम हो तो अपना माटे आ जवाब न्यूनतम क्लियर। तो आ रीते तमे एनु सुरेख आयोजन तमे करी सको क्लियर। नाना नाना वीडियो एक एक ना बनाऊ छू ओके बाय।